नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल मेडिकल हेल्थ में। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं डाबर के एक बहुत ही बेहतरीन हनीटस मधुवाणी के बारे में। तो दोस्तों, आप इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए, तभी आपको ये वीडियो अच्छे तरीके से समझ में आएगी। तो सबसे पहले शुरू करते हैं। अगर आपको खांसी, बलगम, गले में खिचखिचाहट ये सब जैसी प्रॉब्लम हो तो आप इस डाबर हनीटस मधुवाणी का यूज कर सकते हैं। आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे कि ये इसका एमआरपी कितना है और कौन से कंपनी का है, आपके लिए क्या क्या डोज हो सकते हैं इत्यादि के बारे में हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम इस हनीटस मधुवाणी की बात करें तो आपको कुछ इस प्रकार के पैक्स में देखने को मिलता है, जो कि बहुत ही बेस्ट पैकिंग है इसका। इसकी एमआरपी की बात करें तो दोस्तों ये 95 रुपीज़ का आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पर मिल जाएगा, आप वहां से परचेज कर सकते हैं। इसमें कंटेंट की बात करें तो इसमें आयुर्वेदिक कंटेंट जैसे कि सीतोपलादी जैसे कई प्रकार के जड़ी बूटी आपको इसमें मिला हुआ है, और ये एक आयुर्वेदिक कफ रेमेडी है। इसके डोजेज के बारे में हम बात करें तो आप इसको जिस प्रकार से च्यवनप्राश का यूज करते हैं उसी प्रकार से इसका भी आप यूज कर सकते हैं। आपको खांसी, खिसखिसाहट, गले में खिसखिसाहट इत्यादि प्रॉब्लम को दूर करने में बहुत ही बेस्ट साबित होता है। ये डाबर कंपनी द्वारा निर्मित है, जो कि पूर्ण रूप से अच्छा होता है। आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर यह वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको इस प्रकार की वीडियो पसंद है या फिर आप इसी तरह के वीडियो में इंटरेस्ट रखते हैं तो आप हमें कमेंट करें। जिस टॉपिक पर आप बताएंगे उसी टॉपिक पर हम वीडियो आपके लिए लाते रहेंगे। बस आज के इस वीडियो में बस इतना ही। धन्यवाद।